ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈਆ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈਆ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਾਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖਿਆ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਯਾਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਇਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਬਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓਂ ਪਰਗੁੜ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦੇ ਆਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝਿਆ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਏ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਕੀਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੀਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਇੱਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਓ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਪਕਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਚ ਮਲ ਭਖ ਕਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤਿਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਓ ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀ ਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਬੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਾ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਉ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਉ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੇ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਹੋ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਜ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇੱਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੀਤੇ ਬਿਲਲਾਹ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਆ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵੈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲਾ ਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰੇ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਤੇਹ, ਦਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਜਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤਾਰੇ, ਸੇਹੀ ਤੁਧਨੋਂ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤ ਨਾ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਨਿਧ ਸਿਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਯੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼,
एक दू जी भाव लख हो है, लख हो है लख वीस, लख लख गेड़ा आखिया है, एक नाम जगदीश, ए तो राहे पत पवड़िया चढ़िया होए कीस, सुन गल्ला आ कासकी कीटा आ ईरीस, नानक नदी पाई है कूड़ी कूड़ा ठीस, आखण जोर चुपै नह जोर, जोर न मंगण देण न जोर, जोर न जीवन मरण नह जोर, जोर न राजमाल मन सोर, जोर न सुरती ज्ञान विचार, जोर न जुगति छुटै संसार, जिस हथ जोर कर वेखै सोए, नानक उत्तम नीच न कोए, राती रुती थिती वार, पवन पानी अग्नि पाताल, तिस विच धरती ताप रखी धर्मसाल, तिस विच जीए जुगत के रंग, तिनके नाम अनेक अनंत, करमी करमी होए विचार, सचा आप सचा दरबार, तितै सोहन पंच परवान, नदरी करम पवै नीसान, कच पकाई उथै पाए, नानक गया जा पै जाए, धर्म खंड का यो धर्म, ज्ञान खंड का अख हो कर्म, केते पवन पाणी वै संतर, केते कान महेश, केते बरमे काड़त कड़िया है, रूप रंग के वेस, केतिया कर्म भूमि मेर केते, केते तू उपदेश, केते इंद चंद सूर केते, केते मंडल देश, केते सिद्ध बुद्ध नाथ केते, केते देवी वेश, केते देव दानव मोन केते, केते रतन समुंद, केतिया खाणी केतिया बाणी, केते पात नरिंद, केतिया सुरती सेवक केते, नानक अंत ना अंत, ज्ञान खंड में ज्ञान प्रचंड, तिथै नाद विनोद कोट आनंद, सर्म खंड की बाणी रूप, तिथै घड़त घड़िया बहुत अनूप, ताकिया गल्ला कथिया न जाहे, जे को कहे पिछै पछताए, तिथै घड़िया सुरत मत मन बुद्ध, तिथै घड़िया सुरां सदा की सुध, कर्म खंड की बाणी जोर, तिथै होर ना कोई होर, तिथै जोध महाबल सूर, तिन मैं राम रहया भरपूर, तिथै सीतो सीता मैं ममा, ताके रूप न कथने जाहे, ना ओहे मरह न ठागे जाहे, जिनकै राम वसै मन माहे, तिथै भक्त वसै के लो, करै आनंदो सच्चा मन सोए, सच खंड वसै निरंकार, कर कर वेखै नदर निहाल, तिथै खंड मंडल वर भंड, जे को कथै ता अंत ना अंत, तिथै लो अलो आकार, जिव जिव हुक्म तिवै तिवकार, वेखै विकसै कर विचार, नानक कथना करड़ा सार, जात पहारा धीर सुनियार, अहरण मत वेद हथियार, पाओ खला अग्नि तपताओ, भांडा पाओ अमृतो तिताल, घड़िया शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर कर्म तिनकार, नानक नदरी नदर निहाल, सलोक पवन गुरु पाणी पिता, माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सकल जगत, चंगे आइया बुरे आइया, वाचै धर्म दूर, करमी आपो अपनी, के नेड़ै के दूर, जिनी नाम ते आया, गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले, केती छुट्टी नाल, जिनी नाम ते आया, गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले, केती छुट्टी नाल, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसे भी सच सोचे सोच न होवई जे सोची लखवार चुपै चुप न होवई जे लाए रहा लवतार भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सह स्याण पालक होए ता इक न चले नाल किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ऐसी माधो खिंचतनी मूलालन स्यों पीत बनी मूलालन स्यों पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना झूठे
ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी सुरेन मन माहे बसत है दिन सुरेन मन माहे बसत है तू कर कृपा प्रभ अपनी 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 तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी बल जाऊं श्याम सुंदर को बल बल जाऊं श्याम सुंदर को अकत कथा जाकी बात सुनी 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 तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी मोहे करो कृपा ठाकुर अपनी मोहे करो कृपा ठाकुर अपनी मोहे करो कृपा ठाकुर अपनी
कृपा ठाकुर अपनी, तोरी न टूटे छोरी न छूटे ऐसी माधो हिंज तनी। मुलालन स्यों की ध्वनी, मुलालन स्यों की ध्वनी, तोरी न टूटे छोरी न छूटे ऐसी माधो हिंज तनी। लालन स्यों गीत बनी, मुलालन स्यों गीत बनी, मुलालन स्यों गीत बनी। पराया नानका, भक्त पराया नानका।
नानक पाशा द्वारा उच्चारण किया हुआ शब्द धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक। मेरे गुरु नानक पाशा द्वारा उच्चारण किया हुआ शब्द हक पराया नानका उस सुअर उस गाय के हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये आज के जमाने में एक्चुअली हर जमाने में ही पर आज के जमाने में कुछ ज्यादा ही जरूरत है इस ज्ञान की कि हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बहुत बड़ी गलत फहमी में रहते हैं हम लोग, बहुत बड़ी। कोशिश करेंगे गुरबाणी द्वारा गुरु के बताए हुए रास्ते पर समझ के गलत फहमी दूर हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हक पराया नानका गुरु नानक पाशा द्वारा उच्चारण किया हुआ शब्द उस सुअर उस गाय। अगर कोई किसी का हक रखता है मारता है, जैसे बहुत बार बीच में पॉइंट आए हेरा फेरी, सच्ची किरत नहीं है उसकी, झूठ की किरत है, कम तोलता है, कम नापता है, हेरा फेरियों की कोई सीमा नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, लिस्ट निकाल के बैठे तो हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई भी इंसान ये काम करता है इसे एक्चुअली में चोरी कहा गया है। हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। किसी भी प्रकार की चोरी करता है, चोरी करना किसे कहते हैं,
दूसरे का सामान हमारे पास आ जाए, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, उसे पता ना चले, यही होते है ना चोरी, बटुआ निकाला उसे पता नहीं चला, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, हेरा फेरी कर ली, कम वजन कर दिया, कम नाप दिया, मूर्ख बना दिया किसी तरह से, तेज दिमाग तेज है तो बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, सामने वाले ने विश्वास किया भरोसा तोड़ दिया, चोरी है ये, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और चोरी को गुरबाणी में गुरुओं ने कंपेयर किया है मुर्दा से, मुर्दे से, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, ये इस प्रकार है कोई मुर्दे को खा रहा हो, ध्यान से समझना बात, कोई मुर्दा खा रहा हो, मुर्दा, नॉनवेज की तो बात ही छोड़ दो, मरा हुआ शरीर है इंसान का और वो खा रहा है, बादशाह कहती है एक बराबर है चोरी करना और मुर्दार खाना, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो इसका मतलब समझते हो, जो इस प्रकार से अपनी इनकम करते हैं अगला जन्म जानवरों का ही मिलेगा जो खाते हैं मुर्दे, बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। डर के रहना चाहिए अपने कर्मों से, कल भी कर्म की बात निकली थी, कर्म सिद्धांत, गुरु पीर हामा तांभरे, इस संसार में हर एक ने या तो अपना कोई गुरु किया होता है, कोई कृष्ण जी को मानता है, कोई शिव जी को मानता है, कोई गुरु नानक को मानता है, कोई किसी को मानता है, या तो उसका कोई गुरु है या तो वो किसी संत के फॉलो कर रहा होता है, हर जी बोलिए धन गुरु नानक, इसे पीर कह लीजिए, बाबा नंद सिंह जी कह लीजिए, जिसे भी कोई मानता है, हर एक का कोई ना कोई होता है, हर से बोलिए धन गुरु नानक, गुरु नानक पाशा यहाँ समझा रहे, इस भ्रम में मत रहना कि वो गुरु तुम्हारा पीर दरगाह में तुम्हें छुड़ाने आएगा, हर से बोलिए धन गुरु नानक, केवल उन्हीं के हामी भरने के लिए गुरु आता है, उन्हीं की वकालत करने के लिए पीर आता है जो सच की कमाई करते हैं, हर से बोलिए धन गुरु नानक, जो सच की कमाई नहीं करते वहाँ पे गुरु पीर उनकी बाह नहीं पकड़ेंगे, फिर से बोलिए धन गुरु नानक, गुरु नानक पाशा कह रहे हैं ये अतकथनी हो नहीं सकते, फिर से बोलिए धन गुरु नानक, समझो हम गुरु नानक को धन गुरु नानक कह के मानते हैं, नाम जपते हैं, पर साथ में ये काम करते हैं, गुरु नानक कहेगा ये मेरा सिख नहीं, फिर से बोलिए धन गुरु नानक, अगर प्रैक्टिकल जीवन में बदलाव नहीं आया नाम जप के, नाम जप के सच अंदर नहीं आया, नाम जप कर दया नहीं आई, नाम जप के चोरी नहीं छूटी, गलत काम नहीं छूटे, तो क्या अर्थ है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर ये वाणी कह रही है गुरु पीर हामा ता भरे, गुरु और पीर वहां पे तेरी हामी तब भरेंगे दरगाह में धर्मराज के सामने जहां पर सबको जाना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जा मुर्दार न खाए, अगर तूने हक नहीं मारा होगा किसी का, हक पराया नानका, उस सुअर उस गाय, मुसलमान के लिए सुअर खाना हराम है, हिंदू के लिए गाय खाना हराम है, पर पातशाह कहते अगर हिंदू प्राय हक खा रहा है तो वो गाय खा रहा है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अगर मुसलमान और अगर मुसलमान पराय हक खा रहा है, किसी को लूट कर खा रहा है तो वो सुअर खा रहा है, तो हम छूट नहीं गए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, हम भी उसी में आते हैं, अगर हम पराय हक खा रहे हैं हमारी हामी भी गुरु नहीं भरेगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस चीज पर बहुत ध्यान दो, किया हुआ जप तप सब आगे बढ़ने नहीं देता, माइनस में ले जाता है, अगर ये काम हो साथ में तो प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बहुत बहुत ज्यादा सचेत रहने की जरूरत है, बहुत ज्यादा, क्योंकि ये जन्म तो खत्म हो जाएगा साथ संगत, एक समय आएगा मरना ही है, उसके बाद क्या, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तेरे कर्म तेरे साथ जाएंगे, हिसाब होगा, धर्म राज जब लेखा मांगे क्या मुख लेके जाएगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वहां पर पूछा नहीं जाता, वहां पर पूछा नहीं जाता, वहां पर दिखा दिया जाता है तुमने ये किया है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कोई सफाई नहीं, सफाई हमारे यहाँ पर चलती है, हमारे तर्क यहाँ पर लोग सुन लेते हैं, मजबूरी में सुन लेते हैं, हमें भी पता होता है सही है गलत, कृष्ण जी कहते हैं, कृष्ण जी ये बात अक्सर कहा करते थे कि आंखें चाहे बंद हो, सूरज उगता है तो दिखाई देता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रोशनी में, सूरज की रोशनी में आंखें बंद कर रहे हो तब भी पता चल जाएगा कि सूरज है, हर एक को अपना धर्म दिखाई देता है, वो उस पे चले या ना चले, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये नहीं कह सकते हमें पता नहीं था, और अज्ञान था तो सबसे बड़ा गुनाह है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हक पराया नानका, उस सुअर उस गाय, गुरु पीर हामा तांभरे,
जा मुर्दार न खाए। अगर नेक कमाई नहीं क्या हुआ जब तक बेनिष्फल हो जाता है। इसे संभालो, छोटी छोटी बातों में व्यर्थ मत गवाओ। हर से बोलिए धन गुरनान। आज रिश्वत का जमाना है, हर कोई जिसका बस चले कोशिश होती है कि सामने वाले का धन हमें मिल जाए। हर से बोलिए धन गुरनान। पराया तन पराया धन सब हमें चाहिए। हर से बोलिए धन गुरनान। ये पराया हक है, हर से बोलिए धन गुरनान। आप विचार करके देखो ना, गुरु साहब जी तर्स कर रहे हैं, हमें अमृत वाले बिठाए अपने चरणों में, नाम जपा रहे हैं, हम बातें कर रहे थे सहज अवस्था की, और यहाँ पर हम सच पर चलने को भी तैयार नहीं, कैसे गुरु नानक हामी भरेगा। हर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कैसे कहेगा ये चोर मेरा है, कहेगा कोई गुरु? माता पिता तो यहाँ तक कहते पुलिस स्टेशन में, यह मेरा बेटा है ही नहीं अगर इसने ऐसा अपराध किया है तो। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तो गुरु कैसे हमें अपना मान लेगा कि अगर हम इस तरह से, अगर अपना जीवन इस प्रकार से होगा तो। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गली पिस्तना जाइए छोटे सच कमाए, भिस्त कहा है दरगाह को सचखंड को जन्नत कह लीजिए, जिसे जो कहना कह सकता है, कोई स्वर्ग कहता है। अच्छा कहते बातों से नहीं वहां जाया जाता। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बातों से नहीं, सच कमाकर वहां जाया जाता है। अपना जीवन अगर सच पर चल रहा है तो नहीं लूटता लोगों को, दूसरे का हक नहीं खाता, थोड़े में गुजारा कर रहा है पर सच ही खा रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तो तू वहां जा पाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मारण पाए हराम है होए हलाल ना जाए, मारण पाए हराम है। मारण अगर संस्कृत का अक्षर है, मसालों को कहा जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मसालों को कूटते हैं ना पीसने के लिए, तो उसे मारण कहा जाता है कि मार दिया मसाले को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कितनी प्यारी पंक्ति है, मारण पाए हराम में कोई, ये अक्सर हम, ये हमारा जीवन है हम सबका, बड़ी ध्यान से समझना। मारण पाए हराम में होए हलाल ना जाए। अक्सर लोग क्या करते हैं, पहले इस बात को समझना। समझो बेईमानी की कमाई से सब्जियां खरीदी बहुत सारी, समझो कोई लंगर ही कर रहा है, बेईमानी की कमाई से उसने 10,000 का लंगर करवाया, और ईमानदारी की कमाई भी उसकी है एक, जो मेहनत करके कमाता है। लोगों के 3-4 बिजनेस होते हैं ना। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मसाले जो थोड़े से पड़ने हैं वो ईमानदारी की कमाई के डाल रहे हैं उसमें। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तो पातशाह कहते हैं, गुरु नानक पातशाह कह रहे हैं, सारी सब्जी तेरी हराम की कमाई की, सिर्फ मसाले हलाल की कमाई के डाल के सारा कुछ हलाल नहीं हो जाएगा। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सबका सब हराम का ही रहेगा। कहने का भाव समझिए, हम क्या करते हैं, लोग क्या करते हैं, जो लोग तंबाकू बेचते हैं, सिगरेट बेचते हैं, जो लोग कैंसर के प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं, वही अस्पताल खोल के बैठे हैं कैंसर के। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मैंने खुद ऐसे लोगों की मीटिंग में बैठा हूँ, थाने में मीटिंग हुई थी, बड़े बड़े लोग थे, मुझे बुलाया गया, भाई साहब हमारा एक बड़ा बिजनेस चालू हो रहा है आप भी आइए, मैं चला गया। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। और आपस में बातें क्या कर रहे हैं, उनके विचार देखो। और हम सबके हैं ये, वो बड़ा लेवल है, हमारे छोटे लेवल है। बड़े बड़े शराब के ठेके लेने, बड़ी बड़ी फैक्ट्री डालनी है तंबाकू की, हर चीज़ कर रहे हैं, लॉटरियों के जो सिस्टम है सब कुछ, सबकी मीटिंग चालू है, मैं चुपचाप बैठ के सुन रहा हूँ, कहाँ आ गया मैं। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कहते भाई साहब ये तो हमारा बिजनेस है ना, बिजनेस तो कोई भी हो सकता है, मैं चुप रहा, कुछ नहीं कहा, सुनता रहा। आखिर में सब क्या कह रहे हैं, आपको इसलिए बुलाया भाई साहब, देखिए इतनी पाप की कमाई है हमारी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। इतनी पाप की कमाई है तो हमारा भला भी तो होना, तो एक हॉस्पिटल आप खुलवा दो आगे बढ़ के, हमारे पास इतना सामान है, एक बढ़िया सा हॉस्पिटल खुल जाए, हमारे थोड़े पैसे उसमें लग जाएंगे तो हमको शांति रहेगी कि हम नेक काम भी कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मरने के बाद मुँह तो दिखाना है। अब यही बात गुरु नानक पाशाह यहाँ पे समझा रहे हैं, एक तरफ तू इस प्रकार की कमाई कर पाप की, और एक तरफ थोड़ा सा दान कर दे कि गुरु बख्श देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। नहीं बख्शा जाएगा, नहीं बख्शा जाएगा। दान का फल अपनी जगह, पाप का फल अपनी जगह है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये गलत फहमी मन से निकाल दो, क्योंकि 99% हर एक के मन में ये बात होती है, ये गलत काम कर रहे हैं, कुछ दान भी कर दें, किसी का भला भी कर दें, प्लस माइनस हो जाएगा, नहीं होता। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक।
मारण पाए हराम में होए हलाल न जाए, अगर तूने पाप की कमाई की है उसका लेखा तुझे देना पड़ेगा। तू कुछ नेक काम कर रहे हैं उसका तुझे मिल जाएगा फल। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, पर गुरु पीर हामा नहीं भरेगा, दरगाह में तेरी गुरु बा नहीं पकड़ेगा। इस बात को समझो, मन को समझाओ अपने कि मैं क्या कर रहा हूँ। और सबसे बड़ी गलत फहमी, जो दास ने पहले भी कुछ दिन पहले भी पॉइंट लिया था, बाबा नंद सिंह जी के वचन, ये बहुत बड़ी गलत फहमी में जीते हैं लोग कि ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो कुछ नहीं प्राप्त होगा। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मेरे पास ऐसे कितने ही लोग हैं, आपको तो उनके वीडियो बनवा के डलवा देगा दास। अपने मुख से कहेंगे कुछ भी नहीं था, बाबा नंद सिंह जी के वचनों पर चले, ईमानदारी की कमाई की, कितने गुना बिजनेस बढ़ गया, लोगों का विश्वास बढ़ जाता है ना। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नानक गली कूड़े कूड़ो कल्ले पल्ले पाए, कूड़ी बातें करके कूड़ा ही पल्ले पड़ेगा, बहुत झूठ पर चलेगा झूठ ही होगा। ये भी दास ने अभी जो पॉइंट लिया है, कि हम में ये गलत फहमी है, भरी गई है बचपन से, ईमानदारी की कमाई से बड़ा आदमी नहीं बना जा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ऐसा नहीं है, ऐसी कई घटनाएं, उसमें से एक घटना भी याद आई है, दो पंक्तियां गा ले फिर वो घटना ले लेते, ज्ञान मिल जाएगा। हक पर आया नानक उस स्वर उस किराने की दुकान है उसकी, ये घटना महापुर सुनाया करते थे। हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। किराने की दुकान है उसकी, बहुत मेहनत करता है, 16-16 घंटे दुकान खोलता है पर बरकत नहीं पड़ती। हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नुकसान ही नुकसान होता है थोड़ा हर महीने, या तो पूरा पूरा होता है या तो नुकसान, घर खर्च मुश्किल से चलता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। किसी ने कहा कि रास्ता पूछो महापुरुषों से, किसी महापुरुष के पास जाओ उनसे पूछो भी कहाँ गलती हो रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बरकत क्यों नहीं पड़ती, वो कोई शब्द दे दे, कोई मंत्र दे देंगे, आशीर्वाद दे देंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम भी यही सोच के जाते हैं ना, सर पे हाथ रख दो काम हो जाए, शब्द दे दो जाप कर ले काम हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक पॉइंट नोट कर लेना, जो शब्द लेकर जाप करते हैं ना किसी काम के लिए, उनकी सारा जिंदगी शब्द लेने पड़ते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये काम है तो इसके लिए शब्द दे दो, वो काम पड़ गया तो वो शब्द दे दो। बाबा आनंद सिंह जी के वचन, जिसके पास मूल मंत्र है अगर वो नेम बना ले मूल मंत्र का, कभी किसी शब्द की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे काम अपने आप होते जाएंगे, कोई काम अटकेगा तो शब्द की जरूरत पड़ेगी ना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो सेठ किसी से पता किया, एक महापुरुष बैठे हैं बड़ी कमाई वाले, नदी के किनारे बैठे होते हैं, पता करके वहाँ पहुँच गया, काफ़ी दिन पता करता रहा, जब पता चल गया तो पहुँच गया, पास में जाके माथा टेका। महापुरुष सर झुका के बैठे हुए हैं, आँखें बंद हैं, मुँह के ऊपर कपड़ा भी लिया हुआ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सेठ कहता है कि सारी बात बताता है,
कि 16-16 घंटे काम करता हूँ, मेहनत की कोई कमी नहीं रखी मैंने, फिर मेरे काम में बरकत नहीं पड़ती। साधु महात्मा चुप, कुछ जवाब नहीं दिया। फिर कहते हैं कि बहुत मेहनत करता हूँ, सारा राशन सब कुछ रखा है मैंने अपनी दुकान पे, लोग खरीदते भी हैं पर बरकत नहीं पड़ती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई शब्द बता दीजिए, कोई ज्ञान दे दीजिए। काफी देर महापुरुष चुप रहे और एक लाइन कही, कहने लगे पूरा तोला कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तुझे शब्द की नहीं, तुझे सच्चाई की जरूरत है, पूरा तोला कर। वो चुप कर गया, कहने लगा पूरा तोलूंगा तो फिर तो जो खर्चा निकल रहा है वो भी नहीं चलेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये मैं थोड़ा कम तोल के थोड़ा बचा लेता हूँ, घर का खर्चा चल जाता है। अगर आप कहते हो पूरा तोलूं तो वो तो घर का खर्चा भी नहीं चलेगा। महापुरुष ने कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगा कोई ज्ञान तो दो, इतनी देर से बोल रहा हूँ कि मेरा खर्चा नहीं चलेगा। महापुरुष ने दूसरी पंक्ति बोली, कहने लगे पहली बात मैंने ये कही है कि पूरा तोला कर, दूसरी बात कह रहा हूँ माननी है तो मान ले, नहीं तो चला जाए यहाँ से। दूसरी बात कि ग्राहक कोई बोल कि खुद तोल कर ले ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये तो और हैरान हो गया, मैं तो फिर भी थोड़ा बचा लूंगा, ग्राहक तो ज्यादा डाल के ले जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये महापुरुषों को अपनी सफाई देता रहा, बोलता रहा महापुरुषों ने, उसके बाद एक अक्षर निकाल, चुप बैठे रहे। ये घर चला गया, अपनी घरवाली से डिस्कस कर रहे रात को कि महापुरुषों ने ये कहा है। घरवाली कहती है देखो आपने तो मेहनत करके देख ली 16 घंटे, आपने सब कुछ करके देख लिया, अब गए ही हो महापुरुषों के वचन मानकर भी देख लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्या हो जाएगा, मन मार लो, ग्राहक को बोलो खुद तोलो, ध्यान ही मत दो, कितना नुकसान हो जाएगा। जब इतना हो झेल रहे हैं थोड़ा और से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सात संगत जी, महापुरुषों के वचन कितने गहरे वचन है, अगर विचार करोगे ना इस पे बैठ के आधा एक घंटा दिमाग खुल जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब जो ग्राहक आ रहे हैं उन्हें कह रहे हैं खुद तोलो, कितना चाहिए 2 किलो चाहिए खुद तोलो, 1 किलो चाहिए खुद तोलो, ग्राहक थोड़ा ज्यादा लेके जा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई हैरान हो रहे भाई इतना भरोसा हम पर, वो पूरा पूरा लेके जा रहे हैं। भरोसा बढ़ता गया लोगों का, लाइन बढ़ती गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। समय ये आ गया कुछ ही महीनों में कि इसने जो इतना धन कमा लिया, इतना धन कमा लिया कि इसके वजन वाले जो होते हैं ना, जो वटन जिससे वजन करते हैं उसे वट्टे कहते हैं पंजाबी में, यहाँ पे क्या कहते हैं उसे मुझे पता नहीं। वो वजन जिससे एक आधा पाव, 1 किलो, आधा किलो जो वजन होता है, वो सोने के ले लिया इसने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इतना अमीर हो गया कि सारे इलाके में मशहूर हो गया कि एक दुकानदार है जिसके जो वट्टे हैं सोने के हैं, प्योर सोने के, गोल्ड के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब जब सोने के वट्टे ले लिए, पहला दिन था, लोग हैरान हो रहे हैं कि सोने में तोल रहे, तो ये वट्टे लेके उन महापुरुषों के पास गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक फलों की टोकरी ली, वट्टे लिए सोने के, और गया महापुरुषों के, रखा आगे, माथा टेका, कहने लगा आपके 2 वचनों ने जीवन बदल दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इतनी कमाई, इतनी कमाई, लोगों का इतना भरोसा बैठे, हर कोई मेरी दुकान से ही लेना चाहता है और कहीं से लेना ही नहीं चाहता। महापुरुष चुप रहे, फिर इसने आगे सोने के वट्टे दिखाए कि देखिए पूरे इलाके में सिर्फ मेरे पास ही सोने के वजन है जिससे वजन करता हूँ मैं, 1 किलो, आधा किलो, सब सोने के, प्योर सोने के, आपके आशीर्वाद से। अब कुछ और भी ज्ञान दे दीजिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आपके एक ज्ञान ने मेरा जीवन इतना बदल दिया है, गरीबी से अमीरी में आ गया हूँ, खुश हूँ, बहुत प्रसन्न हूँ। कोई और ज्ञान भी दे दीजिए। ये ज्ञान हमारे लिए भी है सात संगत जी, पहला ज्ञान भी हमारे लिए है, दूसरा भी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुष चुप रहे। जब ये बार बार पूछने लगा तो एक बात कह दी फिर से, ये जो सोने के वट्टे हैं वजन है, नदी में फेंक दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उनके साथ में ही नदी बह रही है जहाँ बैठे हैं किनारे पे, कहते नदी में फेंक दे। ये हैरान, समझाने लग गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इतनी मेहनत करके कमाए हैं, ये तो महीनों की कमाई है, सोने के वट्टे, सोने के, प्योर सो गोल्ड है, 1 किलो, आधा किलो, आप समझ रहे हो कितना सोना फेंकने को कह रहे हो, और इसका लाभ क्या। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुष कुछ ना बोले, कुछ नहीं कहा महापुरुष, चुप रहे। ये अपना बोल बोल के चला गया, सोने के वट्टे नदी में नहीं फेंके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। घरवाली से बात करते कि महापुरुषों ने ये कहा है, तो घरवाली ज्ञानी थी, उसने फिर समझाया,
एक वचन माना है तुमने, कितनी बरकत हो गई। उनके कहने पर वट्टे बनी है ना सोने के, उनके कहने से मिले, कहने से फेंक देते। हर जी बोलिए धन गुरु नानक, क्या पता इसके बदले क्या मिल जाए। अगर ग्राहक को तोलने के लिए बोल दिया है, कमी नहीं आई, बरकत ही बरकत पड़ी है, फेंक दो इसे भी। मन बनाया, अगले दिन महापुरुषों के सामने जाके नदी में फेंक दिए। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, बहती नदी में सोने का पूरा सोना फेंक दिया, सारे वजन फेंक दिए और माथा टेक के चला आया। कुछ दिन बीते, जो आसपास के इलाकों से बेड़ियों में आते थे इसके पास लोग सामान लेने, नदी क्रॉस करके पार करके, तो जब वो नाव में से उतरे तो किसी के पैर में कुछ लगा तो देखा तो सोने का वो वजन है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नाव पानी में उतारते हैं ना, जमीन में तो लाते नहीं, जो पानी में खड़ी थी वहाँ जब उतरे तो पाँव में सोना लगा, ढूंढने लग गए यहाँ पर तो सोना है, तो सारे वजन ढूंढ लिए। जब वजन देखे तो याद आ गया, ये तो सोने के वजन तो पूरे इलाके में एक ही दुकान में होते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चार पाँच दुकानदार थे जो माल लेने आए थे इनके पास, आपस में बात करते रख लेते सोना, दूसरा कहते नहीं, इतने ईमानदार है वो, जरूर किसी ने चोरी की होगी, चोर ने यहाँ से लेके जा रहा होगा, बोट पलट गई होगी तो सोना यहाँ गिर गया है, इतने ईमानदार है। हमें कहते हैं खुद ले लो जितना सामान चाहिए, देखते भी नहीं, चेक भी नहीं करते, उनका सोना हम कैसे रख सकते हैं। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मन में मन हुआ, पर मन में कंट्रोल कर लिया मन को उन पाँचों ने, जाकर उस सेठ के पास गए, भाई आपके ये सोने के वट्टे जो वजन है वो मिले हमें, आप ले लीजिए। सेठ ने वट्टे लिए, हाथ में लेके दौड़ पड़ा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुषों के पास माथा टीका, कहने लगे आपने कहा था वट्टे फेंक दे, मैंने फेंक दिए थे, अब कुछ लोग लाकर मुझे वापस दे रहे, अब मैं क्या करूं, मुझे ज्ञान दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुष कहने लगे यही ज्ञान है, ले लो, और ये सबसे इम्पोर्टेंट ज्ञान है, अगर ये मन में ले लिया जीवन में कभी धोखेबाजी नहीं करेंगे, और ना ही कोई धोखा करेगा तो डरेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। डर खत्म हो जाएगा। महापुरुष कहने लगे ज्ञान ले लो, अगर हक हर की कमाई खाओगे बरकत ही बरकत पड़ेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हेरा फेरी नहीं करोगे, ईमानदारी से काम करोगे, बरकत ही बरकत पड़ेगी। और अगर तुम्हारे धन कभी कमाया हुआ ईमानदारी का कभी चला भी गया कहीं पे, कोई लूट के ले गया, डूब ही गया, नदी में डूबा हुआ भी चल के तुम्हारे पास आ जाएगा, नदी में डूबा हुआ भी। भाव वट्टे डुबा दिए पर लोगों ने फिर लाके वापस दे दिए, अगर तुम्हारी हक हलाल की मेहनत की कमाई है वापस तुम्हें मिल जाएगी, कोई नहीं खा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जयकारे का मतलब पता है क्या होता है? जो बोले सो निहाल, जो बोलेगा वो निहाल हो जाएगा। क्या? सत श्री अकाल। पर बुलाया कब है आपने? जब कोई बात पसंद आई। इसका मतलब क्या है भाई? हम इस पे चलेंगे अब। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुष जब किसी से शराब छुड़वाते थे कहते थे बुला जकारा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, किसी से मांस छुड़वाते थे कहते थे बुला जकारा। आप सब जकारा बुलाते हो, कोई बात अच्छी लगती है पर उसको पल्ले भी तो बांधो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर आज जकारा छड़ा बोला है तो मन बना लो कि इस बात पे पहरा देंगे, हक हलाल की खाएंगे, किसी का हक नहीं मार के खाएंगे, बरकत की कमी नहीं आएगी, मन से निकाल दो ये भ्रम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और कभी ऐसा हुआ कि कोई आपका हक मार के ले जाता है, आप किसी पर भरोसा करते हो, विश्वास करते हो और वो आपको हक मार देता है? बाबा नंद सिंह जी के वचन, माफ कर दो, क्योंकि तुम्हारा हक तुम्हारे पास मिल ही जाना है, आ जाने, कहीं नहीं जाने वाला। गुरु को देने के लाखों रास्ते, उसे माफ इसलिए कर दो अगर मन में लेके बैठे रहे कि मैंने लेना है इससे, तो वो देने आएगा, तुम लेने आओगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बात की गहराई को पकड़ना, अगर हमने मन बना के रखा फलाने से लेना ही लेना है, कोर्ट में केस करके रखे लेना ही लेना है, मन बना के रखा है, छोड़ना नहीं है, अपना लेना है, इसने हक मारा है, तो कहते थे अगर मर गया आप भी मर जाओगे, वो भी मर जाएगा, जन्म अगर मुक्ति मिलने वाली होगी नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर वो देने आ रहा है, तुमने मन बना के रखा है मुझे लेना है, तुम्हें लेने भी तो आना पड़ेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो जिसने तुम्हारा हक मारा उसे माफ कर दो, पर दूसरे का हक तुम मत मारो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। दूसरों के पाप गिराने से अपने माइनस नहीं हो जाते, कम नहीं हो जाते, कोई लाभ नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, गुरु नानक, धन गुरु नानक। हक पराया नानक उस सुवर उस गाए, हक पराया नानक उस सुवर उस गाए, हक
इस पुराण को थोड़ा सा डिटेल में लेते हैं थोड़ा सा समझने के लिए, क्योंकि हमने ना पराया हक या वंड चको, गुरु नानक पाशा का जो सिद्धांत था वंड चको, कीर्त करो, धर्म की कीर्त करो, नाम जपो और वंड चको, वंड चको भाव बांट के खाओ, इस सिद्धांत को समझ नहीं पाए हमने, बहुत सीमित कर दिया हमने। बांट के खाने का मतलब लंगर बांट के खाना समझा है, लंगर एक पहलू है सिर्फ, पराया हक सिर्फ धन का नहीं होता। हर जी बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, पराया हक हर चीज में है। और बांट के खाओ वंड चको, ये दोनों सेम चीज है, वाइस वर्सा है, बात को समझो ध्यान से। कोई सेवा कर रहा है जोड़ी घर में, महापुरुषों ने यह घटना खुद सुनाई, कहने लगे वो मैंने देखा है हरमंदिर साहब में सेवा जोड़े घर की, कई लोग ऐसे आते हैं जोड़ा देने है तो भाग के पहले ले लेना, मैं ही सेवा करूंगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो आदमी खड़ा है लेने के लिए, दूसरा लेके जा रहा है, वो उसकी कोशिश है कि मैं ही सारी सेवा करूं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, फल मुझे मिल जाए, दूसरे को सेवा ही ना मिले। बड़ी ध्यान से समझना, ये पराया हक है, ये भी पाशा कहते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चाहे नेक है तेरी सोच पर तू पराया हक मार रहा है, वो सेवा करने खड़ा है, तू चाहता है सारी सेवा तू ही कर ले, दूसरे को ना मिले, पराया हक मार रहा है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बात को समझना ध्यान से, कोई स्टेज पर टाइम दे रहा है, किसी का टाइम होता है ना गायकों का कीर्तनियों का, आधा घंटा आधा आधा घंटा एक घंटा अनाउंस किया जाता है, कोई 15 मिनट ज्यादा ले जाए 10 मिनट उसका हक मार गया वो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मेहनत किसी ने की, नाम अपना कर दिया, पराया हक मार दिया। पराया हक बांट कर खाओ, ये सिद्धांत बहुत बड़ा है, बहुत ब्रॉड है, हमने इसको नैरो माइंडेड सोच से छोटा करके रखा है। कई लोग ऐसे हैं सेवा करते हैं पर सिर्फ मैं ही करूं, दूसरे को मिल ना जाए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अरे मुझे तरस आता है ऐसे लोगों पे, तरस कि सेवा है दिन रात की पर गंवा रहे हैं, क्योंकि पराया हक मार रहे हैं, उसका फल नहीं मिलेगा, क्योंकि कोशिश है कि मैं ही करूं, किसी और को ना मिल जाए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये मैं नहीं कह रहा, ये बात बाबा आनंद सिंह जी समझाया करते थे, भाई साहब भाई गुरुगोपाल सिंह जी अक्सर समझाते हैं कि बांट के करो सेवा, बांट के हर चीज़ बांट के, हर एक को मौका मिले, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर तू कहेगा कि सिर्फ मैं ही ले जाऊं तो पराया हक खा रहा है, पराई सेवा का हक खा रहा है। वंड छको बांट के खाओ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इतनी कमाल का पहलू है, क्योंकि झगड़े ही इस वजह से होते हैं कि मैं करूंगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक। एक बड़ी प्यारी घटना तो बहुत सारी है, एक बहुत प्यारी घटना बाबा नंद सिंह जी सुनाया करते, दास ने बहुत पहले सुनाई थी और उसके रिलेटेड भी बहुत सारी घटनाएं हैं। एक तो अभी अभी की है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, और एक बाबा नंद सिंह जी सुनाते थे, जो बाबा नंद सिंह जी सुनाते थे ना वो बहुत कमाल की है, लगभग ये भी यही हिस्सी है, थोड़ा समझ लेते हैं कि जेहा बीजा सोल उन्हें कर्मा संदड़ा खेत, कर्म सिद्धांत भी इसमें आ जाता है। एक अभी अभी वाली घटना ले लेते हैं पहले, समय बचेगा तो फिर बाबा नंद सिंह जी वाली वो घटना ले लेंगे। एक आदमी का तरक्की हो गई, छोटा रैंक था अब ऑफिसर हो गया बड़ा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये पंजाब की घटना है, तरक्की होगी, बड़ा ऑफिसर बन गया, अभी बड़ा ऑफिसर है तो उसके साइन की वैल्यू है, लोग आगे पीछे घूमते हैं, रिश्वत देते हैं। तो उसने क्या किया, अपने ऑफिस के ऊपर एक 3-4 माले का बिल्डिंग ली, उसमें ऑफिस खोला, वो है गवर्नमेंट ऑफिसर, गवर्नमेंट से जैसे भी परमिशन मिली जो भी हो सका उसने किया। अब रिश्वत लेते हुए पकड़े जाने का भी डर रहता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, पकड़े गए तो कोई फंसा सकता है, कभी भी कोई रिकॉर्डिंग कर सकता है, किसी भी तरह से। उसने दिमाग क्या लगाया, ये सोचिए कि जब हम एक गलत रास्ते पर चलते हैं तो दिमाग कितना गलत हो जाता है, हमें पता भी नहीं चलता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसलिए कृष्ण जी एक बात कहते जब एक इंसान बुरे रास्ते पर चलता है ना, उसे रोकना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक बार बुराई की तरफ चल गया ना फिर तो बढ़ते ही जाता है, उसे आनंद आने लग जाता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसी प्रकार से नेक काम है, अगर हम एक नेक काम करते हैं ना, मन करेगा और नेक काम करें, वो खुशी देता है, आदमी नेकी की तरफ बढ़ता जाता है, और अगर बुरा काम करे आदमी बुराई की तरफ बढ़ता जाता है। इसलिए बुरे काम को रोकना बहुत जरूरी होता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जहाँ एक बुराई हो रही हो, बच्चा छोट बचपन में पेंसिल शॉर्पनर चोरी करे तो छोटी बात समझ के छोड़ना नहीं चाहिए,
आगे चल के ये बड़ा चोर बनेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हो सकता है। अब इसने क्या दिमाग लगाया इन दोनों, पति जो ऑफिसर बन गया बड़ा रिश्वतखोर, अपने घरवाली से प्लानिंग की वो भी उसके जैसी है। दूसरे माले पे श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का प्रकाश कर दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का प्रकाश कर दिया और जो भी रिश्वत देने आता है अपना काम करवाने कहते ऊपर जाके माथा टेक के आओ पहले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गोलक रख दी, समझे बात को, मैं आइडिया नहीं दे रहा हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसके आगे क्या होता है वो भी सुन लेना, ये ना हो कि इसको आइडिया लेके शुरू हो जाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो गोलक में पैसे डाल देता अच्छे से समझ जाता बात को चुपचाप कि अगर इसमें पैसे डालेंगे तो काम होगा, तो वो तो गोलक में अच्छे से पैसे डाल देता है। घरवाली जाती ऊपर गिन लेती है, नीचे फोन करके बता देती भाई आगे हैं पैसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, साइन कर दो। और अगर नहीं आते तो बोल देते नहीं आए, तो वो साइन नहीं करता बहाना बनाता, क्योंकि वो नहीं समझा कि माथा टेकने क्यों भेजा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु को भी इन्वॉल्व कर लिया इस पाप में, बताओ खुद तो इन्वॉल्व है ही, गुरु नानक को साथ में पार्टनर बना रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मती मारी जाती है। लिखा धर्म राज ने मंगना, लिखा धर्म राज ने मंगना, पाप न कर बंदिया, पाप न कर बंदिया, दिमाग में गूंजनी चाहिए कि जब हिसाब होगा कोई साथ में नहीं होगा, अकेले हिसाब देना है, अकेले झेलना है। और अगर तूने नेक कर्म किए होंगे तेरे साथ खड़े होंगे। और एक पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, महापुरुषों के वचन है, ये जो सत्संग में बैठे हो ना, इसको इसको छोटा मत समझना, भूल मत करना। ये वो घड़ियां हैं, ये वो आपकी कमाई हो रही है। जब मरने के बाद सचखंड जाएंगे ना, ये कमाई पहले वहां पर खड़ी होगी आपको बचाने के लिए। अब यही चल रहा है ढाई सालों तक, लिखा है ढाई सालों तक, ढाई सालों तक ये काम करते रहे गुरु साहब जी को माथा टेक के आओ, फिर हम मिलते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो भी आता है अपना काम करवाने पहले गुरु ग्रंथ साहब जी को माथा टेक के आओ, वो सोचता है कितने महान लोग हैं, पहले गुरु को माथा टेकने को बोलते हैं फिर मिलते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो भोला वाला नहीं समझ पाता उसका काम नहीं होता, जो समझ जाता है पैसे डाल के आता है गोलक में जितनी भी चाहिए होते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रिश्वत खाते गए खाते गए खाते गए, ढाई साल बाद, ये सच्ची घटना है, सच्ची घटना। दोनों मियाँ बीबी को ऐसी बीमारी लगी सत्संग की, ऐसी बीमारी लगी कि हर 15 दिन में लिखा है 1 लाख का इंजेक्शन दोनों को लगता है, 1-1 लाख का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और दर्द फिर भी ठीक नहीं होता, पानी भर गया पूरे शरीर में, दर्द ठीक नहीं होता, तड़पते हैं, रो रो के डॉक्टर से कहते हैं कि हमें दया वाली मृत्यु दे दो, मार दो जहर का इंजेक्शन देके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मौत मांगते हैं कि मौत आ जाए, दर्द होता है,
पर नहीं आ रही मौत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक तो होता है बुरा काम करना और उसमें गुरु को शामिल कर लेना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु को ना भी शामिल किया वो घटना याद करिए, गुरुदास ने कुछ महीने पहले सुनाई थी, वो सच्ची घटना। महापुरुष गए, कीर्तन समागम था, वहाँ गए, बोला ये डॉक्टर साहब नहीं दिखे, जो डॉक्टर साहब हमेशा मिलते थे, कहते वो बहुत बीमार हैं, वो चाहते थे कि आप उनके पास आओ, वो नहीं आ पाए, हमेशा मिलते थे। तो महापुरुष कहने लगे जाते तो है नहीं पर ठीक है चले जाते हैं, क्योंकि वो बिल्कुल नहीं आ सकते, बिस्तर पर लेटे हुए उनका इलाज चालू है। वहाँ पर गए मिलने में, शॉर्ट में लेटा हुआ था, डॉक्टर रो रहे, सिसक के रो रहे। महापुरुष कहने क्यों रो रहे, दर्द हो रहा है इसलिए? कहने लगा नहीं, दर्द के लिए नहीं रो रहा हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कहते रोज पता नहीं कितने हजारों के इंजेक्शन लगते हैं इसलिए रो रहा है? कहते नहीं इसके लिए नहीं लगते, नहीं रो रहा, मेरे पूरे शरीर में पानी भर गया है, इंजेक्शन लगा लगा के पानी निकाला जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कितने सैकड़ों इंजेक्शन रोज लगते हैं मुझे पानी निकालने के लिए, फिर मैं जीवित रहता हूँ, इतना दर्द झेलना पड़ता है, रोज सुइयां चुभती है मुझे। कहते इसलिए रो रहा है? कहते नहीं इसके लिए भी नहीं रो रहा, खर्चा हो रहा है इसके लिए भी नहीं रो रहा, तो क्यों रो रहा है? कहने का मुझे अपने कर्म याद आ रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरी क्लिनिक लोग लाइन लगा के आते थे, और मेरी क्लिनिक उस जमाने की बात है, ये 50 साल पहले की बात है इस घटना। कहते मैंने दवा खाने के बाहर लिखा हुआ था, फिक्स था कि अगर दवाई देता हूँ तो 5 रुपये लेता हूँ, और अगर इंजेक्शन लगाता हूँ तो 10 रुपये लेता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और हर मरीज को मेरी कोशिश होती थी इंजेक्शन लगा दूँ, पानी के इंजेक्शन ही लगाता था, क्योंकि बीमार तो होता नहीं था वो, ताकि 10 रुपये मिल जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अब जब जब रोज मेरे पेट में से पानी निकाला जाता है, इंजेक्शन सैकड़ों इंजेक्शन लगते, तो मुझे वो समय याद आता है जब मैं 5 रुपये के लिए लोगों को पानी के इंजेक्शन लगाता था। विचार करके देखो, ये कर्म भूमि है, कोई नहीं बच सकता। और कई लोग ये बात अक्सर कहते हैं, कई लोग, कि फलाना आदमी तो इतने गलत काम करता है, वो कैसे सुखी है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी इसका जवाब दिया करते थे बड़ा क्लियर, जो जिन चीज़ों का जवाब हमारे पास नहीं होता ना, महापुरुषों के पास होता है। कहते दो प्रकार के लोग होते हैं, एक जो नाम जप रहे हैं, संगत में बैठे हैं, धन गुरु नानक कर रहे हैं, जब भगवान को मानते हैं, अच्छा काम भी करते हैं, अब उन्होंने नरकों में नहीं जाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उन्हें नर्क नहीं मिल सकते, तो उन्हें उसी वक्त यहाँ पे सजा मिल जाती है। हमारे जैसे लोग जब कोई गलत काम करते हैं ना, इंस्टेंटली सजा मिलती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिन्हें नरकों में जाना है वो कहते रह ले थोड़ी देर खुश। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और कई बार ऐसा भी होता है, इमली का पेड़ कई सालों बाद जाकर फल देता है, आम का पेड़ 2 साल बाद दे देता है। कर्म बीज, कौन सा बीज कब प्रफुल्लित होगा हमें नहीं पता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। किसी का जल्दी हो जाता है, किसी का बहुत देर से होता है, और उसको उसके में अंतर क्यों होता है, आपके पुण्य कितने इस पर डिपेंड करता है। जब तक पुण्य है, औरंगजेब को भी कोई नहीं हरा सका। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे गलत काम कर रहे हैं पर उसके पुण्य इतने ज्यादा है। दास ने पहले भी बताया था, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के वचन है ये, कि उसके पुण्य इतने ज्यादा है इसलिए वो हार नहीं रहा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नानक सिंह जी इसलिए कहा करते थे, कहते थे कोई अमृत वेले का पक्का नेमी हो, ठीक है, पक्का नेम हो और साथ में गलत काम भी करता जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो पक्का नेम का ये लाभ है, 100 गलतियाँ उसकी माफ़ हो जाती हैं। कोई बात नहीं छोड़ो, गुरु सजा नहीं देता कि इतना पक्का नेमी गलतियाँ माफ़ करता जाता, पर कहते थे उस दिन से डरना जिस दिन नेम छूटा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिस दिन नेम छूटा सारा हिसाब एक ही दिन में हो जाएगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि नेम पक्का करके हम गलत काम करें, छूटेगा कभी ना कभी फिर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नेम बचाता है, पर यही नेम अगर नेक काम के साथ किया जाए तो गुरु नानक तक पहुंचाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। दास बहुत सारी बातें बीच में ऐसी ले लेता है जो थोड़ी कन्फ्यूजिंग है, तो एक दो बार सुन लिया करो, ध्यान से जरूर सुन लिया करो एक दो बार, ताकि बात स्पष्ट हो जाए। यहीं पर भोगना पड़ता है, कोई दूसरी जगह नहीं है, नरक यही है, स्वर्ग भी यही है, ये स्वर्ग तो है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कहे कबीर ए कही ए काहे साध संगत बैकुंठे आहे। बैकुंठ यही है, कबीर जी कहते हैं मुझसे पूछो। और नरक देखना है चले जाओ अस्पताल में, मरीज तड़प रहे हैं, वो भी तो जाग रहे हैं ना, इस तड़प रहे हैं। पुलिस स्टेशन चले जाओ, तड़प रहे लोग, कोर्टों के चक्कर खा रहे हैं, ये नरक यहीं पर है, कहीं बाहर नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तरस से गुरु नानक अपनी गोद में बिठाया, अमृत वेले उठाया, इतना आनंद दिया कीर्तन का, इतनी कृपा की, और क्या चाहिए, और क्या मांगे, और की मंगना एक नाम तो बिना।
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गलत काम करने से पहले हजार बार सोचना चाहिए। हम किसी को तकलीफ दे रहे हैं, बढ़कर आएगी, वो डॉक्टर क्या कह रहा है। अपने कर्मों को याद करके रो रहा हूँ मैं, इस दर्द से भी बुरे मुझे अपने कर्म दिखाई दे रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पाँच रुपये के लिए पानी का इंजेक्शन लगा रहा हूँ मरीज को, आज हजार सैकड़ों इंजेक्शन मेरे पेट में लगते हैं पानी निकालने के लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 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 पाप न कर बंदिया, पाप न कर बंदिया, पाप न कर बंदिया, संत सेवा उपकार कमाना।
सेवा उपकार कमाना लोग बिजनेसमैन है, चाहे किसी का छोटा बिजनेस है चाहे किसी का बड़ा है। हमारे लिए ये प्रकरण बहुत जरूरी है। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। हर बिजनेस में छोटी मोटी हेरा फेरी हर कोई करता है, पर जो अमृतला उठ के आ गया, यहाँ पे अमृतला लिखा है ना, इसकी लाज रखो। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। उंगली नहीं उठनी चाहिए, क्योंकि उंगली गुरु की तरफ उठती है कि क्या सिखाया तेरे गुरु ने तुझे। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। जब कोई किसी को लूटता है, जब कोई किसी का नुकसान करता है, तो अक्सर लोग कहते हैं कि क्या सिखाया। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु मेहर करे हमारी वजह से, गुरु की उस्तत ही हो, लोग जुड़े गुरु से, टूटे ना। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक। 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 पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई, अमरी करो हाथ दे रचा। पूरन होए चित के इच्छा, तब चरणन मन रहे हमार। अपना जान करो प्रत पारा, हमरे दुष्ट सब है तुम कावो। आप हाथ दे मोए बचावो, सुखी बसे मोरो परवारा। सेवक सिख सब है कर तारा, मोर अच्छा निज कर दे करिए। सब रन को आज संगरिए, पूरन होए हमारी आशा। और भजन के रहे प्यासा, तुम्हें छाड़ कोई और ना जाओ। जो पर जाओ सो तुम ते पाओ।
सेवक सिख हमारे तारिये जन सत्र हमारे मारिये आप हाथ दे मुझे उभरिये अर्ध काल का त्रास नवरिये पूजो सदा हमारे पछा तुझ जो करियो रचा राख लियो मुझे राखण हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर भीषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवारे सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्टि कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान है कट कट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क कर तो कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ तांका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप भेदा तांको कर पान अनुमान महामूढ़ कछ भेद न जान महान देव को कहत सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पिन पिन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोरा व कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा समट प्यो संकर फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो त्योहार सिख संगरो दुष्ट जिते उठवते उठ पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला उष्टि अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्टन जाए निहरो आके ताप तनक मोहरो और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए उमारा जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते रहा खड़ग केत मैं शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ उबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग केत मैं शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ उबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुर का पाया सहज से ती मन वजिया बाधाया राग रतन परवार परिया शब्द गावन आईया मेरा तू सदा रो हर ना
विसारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना सारे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर तेरे सब कुछ है जिते सो पारे सच्चे सैब क्या नाई घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार साच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पूजाइया सबागे घर सबागे सबद बाजे कला जिकर तारिया पांच दूत बस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़बागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे कहते पवि सतगुरु रे अपर पूरे बिनवंत नानक गुरु चरण लागे वाजे अनहर तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी वाहे गुरु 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 वाहे काल नानक ते मुखे उजले खेती छोटे नाल बोलो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह फतेह वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। गुरुजी सदा
जय गुरु जी की।